ऑसम पीपल। आज हम बात करेंगे कफ के बारे में। अगर आपकी बॉडी में कफ ज़्यादा फॉर्म होता है और अगर आपको ये फील होता है कि कफ पूरी तरह से बाहर नहीं निकल पा रहा, या आपको अपने चेस्ट में कंजेशन या थ्रोट में ऐसा कुछ फील होता है, तो ये क्विक रेमेडीज़ हैं सिर्फ आपके लिए। सबसे पहले जब आप सुबह उठे तो हाफ टेबल स्पून हल्दी खा लें और उसके ऊपर से वार्म वाटर पी लें। दूसरी रेमेडी है, आप हल्दी और हनी का एक पेस्ट बना लें, सुबह उठकर एम्प्टी स्टमक उसे खा लें, ऊपर से वार्म वाटर पी लें। तीसरा ऑप्शन है, पानी को हल्दी डालकर बॉईल करें, स्टेन करें, जब वो वार्म हो जाए तो उसमें आप हनी मिक्स करें और उसे पी लें। तीनों में से कोई एक ही ऑप्शन ट्राई करना है और उसे कंटिन्यूसली 90 डेज तक करना है, तभी आपको उसका इफेक्ट पता चलेगा। 90 डेज के बाद आप उसे 10 दिनों के लिए गैप दे दीजिए और अगर आपको रेमेडी सूट हो रही है तो आप उसे कंटिन्यूसली कर सकते हैं, मगर 10 दिन का गैप देना बहुत ज़रूरी है ताकि आपके बॉडी को किसी भी चीज़ की आदत ना लगे। रेमेडीज़ ट्राई करें और मुझे ज़रूर बताएं कि कैसी लगी रेमेडीज़ और वीडियो कैसी लगी। थम्स अप करना ना भूलें। तब तक के लिए स्टे फिट एंड हेल्दी। बाय बाय।